बच्चे को खांसी हो गई है, क्या करें? बच्चे को अगर खांसी है, बच्चा आपका 1 साल से बड़ा है, तो बच्चे को सबसे पहले आप शहद दीजिए। शहद से क्या होता है, गले की खराश को आराम मिल जाता है। अगर बच्चा छोटा है, सो नहीं पा रहा, रात को खांसी ना आए, इसका सबसे अच्छा टिप है कि बच्चों का जो हेड पोजीशन है उसे आप थोड़ा सा ऊपर से, मतलब उसके नीचे तकिया लगा करके बच्चों को सुलाएंगे तो बच्चों को बहुत ज्यादा खांसी नहीं आएगी। मान लीजिए सो ही नहीं पा रहे हैं खांसी की वजह से, तो आपको थोड़ा सा उनका जो ऊपर का हिस्सा है, सिर का हिस्सा है, शोल्डर का हिस्सा है, उसे थोड़ा सा ऊपर रखना पड़ेगा बॉडी के हिस्से से, फ्लैट नहीं सुलाना है, तो बच्चों को खांसी कम आएगी और उन्हें आराम मिलेगा।